हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग एक LG वॉशिंग मशीन चेक करेंगे। ये LG डायरेक्ट डाइव 5.5 kg का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। इसमें कस्टमर का कॉम्प्लेन यही है कि मशीन में एबनॉर्मल साउंड हो रहा है और वॉश भी ठीक से नहीं हो रहा है। तो जैसे हमने आके पहले चेक की कि बियरिंग ख़राब है कि नहीं, तो ड्रम सही है, मतलब बियरिंग सही है कि वो ड्रम फ्री घूम रहा है, कोई बियरिंग का इशू नहीं है। तो इसलिए साउंड चेक करने के लिए इसको स्पिन में चला रहा हूँ। जैसे आप लोग देख पा रहे हैं कि ये जो साउंड हो रहा है ये एक्चुअली कोई बियरिंग का साउंड नहीं है, मोटर ठीक से घूम नहीं रहा है। तो इसलिए पहले हम लोग को मोटर चेक करेंगे। ये मोटर का पुली ओपन कर लिए पहले, इसके बाद मोटर ओपन करेंगे। सारे स्क्रू एक एक करके खोल लेते हैं अच्छे से। एक खोलने के बाद अभी ये मोटर है मेन डायरेक्ट ड्राइव का। कनेक्टर हटा लेते हैं, एक एक करके सारे वायर हार्नेस भी चेक कर लेते हैं कि कभी ऐसा होता है कि वो वायर हार्नेस कहीं से पंच हो गया है तो ये ठीक से कनेक्शन नहीं जाता है, तो उस वजह से भी साउंड होता है मोटर में। तो इसलिए सारे वायर कनेक्शन अच्छे से कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं कि कहीं वायर कटा तो नहीं है। तो जैसे सारे वायर सही है, कोई वायर भी से पंच भी नहीं है। सारे चेक कर लिए। ये है मोटर का हॉल सेंसर बोलते हैं इसको, जो मोटर कितना स्पीड में घूम रहा है उसका ये कैलकुलेशन करता है, RPM कैलकुलेट करता है। ये ख़राब होने से ऐसे साउंड होता है। कभी बहुत सारा मशीन में एली का एरर भी दिखाता है। तभी हम लोग एक नया हॉल सेंसर चेंज करेंगे इसमें। ये नया है, इसको अच्छे से फिटिंग करेंगे, उसके बाद फिर चेक करेंगे। सारे लॉक में अच्छे से फिक्स करके थोड़ा पुश करने से ही ये फिटिंग हो जाएगा। बहुत ही सुंदर से फिटिंग हो गया है। अब लोग जब भी हॉल सेंसर चेंज करेंगे तो एग्जैक्ट सेम हॉल सेंसर हो तो देख लीजिएगा, क्योंकि 2-3 तरह का हॉल सेंसर होता है LG में भी, और भी कंपनी का अलग अलग होता है। चलिए अभी मोटर फिक्स करते हैं। सारे नट बोल्ट को अच्छे से टाइट करेंगे, क्योंकि टाइट अगर ठीक से नहीं होगा तो मोटर में साउंड आ सकता है या मोटर चलने में दिक्कत हो सकता है। तो कभी कभार ज़्यादा टाइट होने से भी इसका थ्रेड कट जाता है, तो इसको थोड़ा केयरफुली टाइट करना पड़ेगा। उसके बाद मोटर फुली फिक्स कर ले रहे हैं हम लोग। पुली को अच्छे से टाइट कर दिए हैं। बैक कवर भी फिटिंग कर दे रहे हैं। अभी सर्किट बोर्ड में मोटर का कनेक्शन जो खोल के हम लोग वायर हार्नेस चेक कर रहे थे, इसलिए वो फिक्स करके फिर से स्पिन में चला रहा हूँ साउंड चेक करने के लिए। देखिए अभी जो मोटर घूम रहा है और पहले जो मोटर घूम रहा था, दोनों में बहुत अंतर है, बहुत ज़्यादा फर्क है। अभी मोटर धीमी धीमी घूम रहा है, लेकिन पहले क्या हो रहा था कि मोटर अचानक से हाई स्पिन ले रहा था, हाई स्पिन लेके बंद साउंड होके बंद हो जा रहा था। अभी स्मूथली चल रहा है, कोई साउंड नहीं हो रहा है अभी। तो एक्चुअली इसमें हॉल सेंसर का प्रॉब्लम था। हॉल सेंसर हम लोग चेंज किए, आप लोग देखा, तो चेंज करने के बाद अभी मशीन ठीक हो गया है।
वीडियो देखने के लिए सबका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।